गाइस, इन टुडे सेशन वी डिस्कस अबाउट द व्हीटस्टोन ब्रिज एंड दैट्स टॉपिक इज वेरी आईएमपी फॉर अस एंड दिस कंसेप्ट इज हेल्पफुल इन द नेक्स्ट टॉपिक्स आल्सो. ओके, नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल द सर्किट, दिस टाइप ऑफ सर्किट इज कॉल्ड अ व्हीटस्टोन ब्रिज. इफ यू जस्ट कनेक्ट दस फोर रेजिस्टेंस इन सच अ वे विथ अ वन गैल्वेनोमीटर, दैट्स कॉल्ड अ जी गैल्वेनोमीटर, देन दिस टाइप ऑफ इलेक्ट्रिकल सर्किट, द स्ट्रक्चर ऑफ इलेक्ट्रिक सर्किट, वी कॉल इट इज व्हीटस्टोन ब्रिज. ओके, एंड जनरली इट्स रिटन लाइक दिस, WB, व्हीटस्टोन ब्रिज. नाउ दिस जी इज वॉट एक्चुअली गैल्वेनोमीटर. वॉट इज दिस जी? दिस कॉल अ गैल्वेनोमीटर. ओके, वॉट इज दिस गैल्वेनोमीटर? एक्चुअली गैल्वेनोमीटर इज अ डिवाइस विच डिटेक्ट्स द करंट. Galvanometer is a one device which is detect the current. Okay, what is the function of the galvanometer? To detect the current. But about galvanometer we discuss in the next chapter. Detect the currents. मतलब current is flow through the galvanometer, then galvanometer shows some reading. If any current flow from C to D or D to C, whatever the direction, if current is flow through the galvanometer, then galvanometer indicates this current. Okay, on this scale, there is a scale is given to you. Thus construction of galvanometer and this everything about the galvanometer we studied in a next chapter, but right now we understand only some small things about galvanometer. This G is generally denoted, galvanometer denoted by capital G like this. Okay, let's consider that's one. What is the function of galvanometer? To detect the current if it is passed through it. Okay, and what is the resistance of galvanometer? So generally resistance of galvanometer is written as RG, resistance of galvanometer RG. Okay, if any current is flow through the galvanometer, then that's written as IG. RG is a resistance of galvanometer and IG is the current flow through the galvanometer. Okay, so this type of circuit is given to us and we call it is a Wheatstone bridge. Let's we understand. And now what is the function of Wheatstone bridge? Why we construct this type of circuit? To find the unknown resistance, this Wheatstone bridge is used. So what is the function of Wheatstone bridge? That is to find the unknown resistance. Unknown resistance find करने के लिए व्हीटस्टोन ब्रिज का यूज होता है. ठीक है, तो यहाँ पे मान लो कि एक रेजिस्टेंस आर वन है, आर टू है, आर थ्री, आर फोर है. नाउ सपोज आर फोर इज अननोन फॉर अस, यू जस्ट कंसिडर, सपोज आर फोर इज वॉट अननोन फॉर अस. इफ आर फोर इज अननोन फॉर अस and R3 and this everything is known for us. R3 is a standard arm मतलब वहाँ पे भी नॉन रेजिस्टेंस है. तो आप बाकी के अगर रेजिस्टेंस नॉन है तो R4 को कैसे फाइंड किया जाए? ठीक है, सो दैट इज द सिचुएशन वी हैव टू सॉल्व आउट हियर. सो इन दिस सिचुएशन कंसिडर दिस करंट फ्लो थ्रू द R1 इज सपोज टू बी I1. कंसिडर द करंट फ्लो थ्रू द R1 इज सपोज टू बी I1. द करंट इन R2 is supposed to be I2. Current in R3 is supposed to be I3. Current in R3 is considered as a I3. यहाँ से कितना करंट जा रहा है? I3. और R4 का करंट मान लो कि I4 है, और गैल्वेनोमीटर जो करंट जा रहा है IG है. कोई भी डायरेक्शन में ले लो, ठीक है, C से D और D से C, ऐसा कुछ है. Now the situation is like this. Now here this we have a two condition, balanced Wheatstone bridge and unbalanced Wheatstone bridge. यहाँ पे दो condition है. First one is a balanced Wheatstone bridge and the second condition is what? Unbalanced Wheatstone bridge. ठीक है, सो अनबैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज के बारे में बाद में देखेंगे, पहले हम यहाँ पे बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज कैसे सोचते हैं. ठीक है, तो इसको हम इरेज कर देते हैं. नाउ व्हाट इज द कंडीशन ऑफ बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज? इन दिस केस फर्स्ट करंट थ्रू गैल्वेनोमीटर इज ऑल जीरो. इन केस ऑफ बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज व्हेन यू कंसीडर दिस सिचुएशन द करंट थ्रू गैल्वेनोमीटर इज ऑलवेज जीरो. सो IG इन द सर्किट इज जीरो, मीन्स हियर गैल्वेनोमीटर डज नॉट शोज एनी डिफ्लेक्शन व्हेन यू कनेक्ट दिस होल सर्किट विद द सम बैटरी एंड थ्रू दिस बैटरी सम करंट I इज फ्लो.
when you connect it. So this current does not flow through the galvanometer, then whatever the current enter here, this is leaves here, whatever the current enter here, it's leaves here. Why? Because yahan se koi current jaane wala, matlab is branch mein koi current hai hi nahi. If the current in this branch, suppose consider this current flow is this one at a zero. If IJ is zero, then whatever the current enter at C, the leave at C same one. So I2 and I4 both are same. तो यहाँ से कोई करंट नहीं है. सिमिलरली व्हाट आर द करंट्स एंटर्ड एट डी, इट्स लीव्स एट डी, सो आई वन इज इक्वल टू आई थ्री. जंक्शन रूल, यहाँ इस ब्रांच में कोई करंट नहीं है तो जितना एंटर होता है उतना ही आउट होगा. सो जंक्शन रूल से आप इसमें क्या लिख सकते हो, सो इन दिस सिचुएशन इफ द बैलेंस वेस्टर्न ब्रिज इज कंसिडर्ड, देन दिस इज द कंडीशन ऑफ बैलेंस वेस्टर्न ब्रिज. वी डिस्कस अबाउट द अनबैलेंस वेस्टर्न ब्रिज लेटर ऑन. ओके, फर्स्ट वी कंप्लीट दिस थ्योरी. सो आई जी जीरो, इट्स मीन्स आई टू is equal to what, I4 at junction road, and I1 is equal to I3. So consider equation number 1. Isko hum bolte equation number 1. Now you apply the Kirchhoff voltage law in a closed loops. So first we apply the Kirchhoff voltage law in this loop. See, so first yahan pe lete loop number 1, and second yahan pe lete loop number 2. So we just apply the Kirchhoff voltage law in this two loop. So here current enter positive, leaving negative. यहाँ पे कोई current नहीं है, zero लेना है तो zero. यहाँ पे current enter हो रहा है तो positive, यहाँ leave हो रहा है तो negative. First give the sign. Here the current enter is here positive, leaves is here negative. Current enter is here positive, leaves is here negative. So first we give the sign. Now apply the Kirchhoff law. So in a लूप वन किरचॉफ वोल्टेज लो अप्लाई करना है इन लूप वन. तो लूप वन ए है ए सी डी ए. लूप वन कौन सी है, ए सी डी ए. इस लूप में आप अप्लाई करो. चलो ठीक है, तो ऐसे स्टार्ट करो यहाँ से पॉजिटिव टू नेगेटिव तो माइनस, पॉजिटिव टू नेगेटिव माइनस. करंट आई टू, रेजिस्टेंस आर टू, सो इसमें माइनस आई टू आर टू. प्लस प्लस टू माइनस, सो माइनस आई टू आर टू, आई टू आर टू. हियर रेजिस्टेंस इज प्रेजेंट बट करंट इज जीरो, सो इफ यू राइट दिस आर इनटू जीरो जीरो, सो कम्स हियर माइनस टू प्लस. ऐसे ऐसे रोटेट करना ठीक है, माइनस टू प्लस, सो यहाँ पे प्लस. करंट आई वन, रेजिस्टेंस आर वन, सो आई वन आर वन, एंड अगेन यू रीच एट दिस पॉइंट ए, सो इट इज इक्वल टू वॉट, जीरो. नाउ सिंपली बाय दिस रिलेशन, सो आई वन आर वन इज इक्वल टू आई टू आर टू. इसको राइट हैंड साइड जाने दो, तो आंसर हो गया आई वन आर वन इज इक्वल टू आई टू आर टू, इक्वेशन नंबर टू. नाउ कम्स टू द सेकेंड लूप. अगेन अप्लाई द करंट, सो किरचॉफ वोल्टेज लॉ इन अ सेकेंड लूप सी बी डी सी. सो किरचॉफ वोल्टेज लॉ इन अ लूप टू, विच लूप, सी बी डी सी, सी बी D C. Then what is your answer? See, C to B, so plus to minus, so minus. I four R four, I four R four. यहाँ से यहाँ पे आ जाओ, minus to plus, so plus. I R three and I three, so that is I three R three. Here, but here the R G is present. Current is zero, so it's zero. It's equal to, again you reach at the C zero. So इसको simplify करो, तो answer क्या होगा? I3 R3 is equal to I4 R4, equation number 3. ठीक है, दैट इज इक्वेशन नंबर 1, 2 एंड 3. बट यू जस्ट टेक द रेशियो ऑफ द इक्वेशन नंबर 2 एंड इक्वेशन नंबर 3. 2 और 3 का रेशियो ले लो. सो फ्रॉम इक्वेशन 2 एंड 3, so what is the answer from equation number 2 and 3? I1 R1 upon this one, left hand side here, this one, I3 R3 is equal to I2 R2. So I2 R2, 1 upon 3 karna hai, theek hai? Sorry, 2 upon 3. So 2 and this one, I2 R2 and this one. So what is this answer? I4 R4. So this is answer. Now we apply this equation number 1. I1 is equal to I3.
I1 and I3 both are same, cancel out. Now I2 is equal to I4, this also both are cancelled. So from equation 1, so apply this equation number 1. So from equation 1, what do you write? I1 and I3 cancel out, I2 and I4 cancel out, okay? So aap yahan pe likh do, reason equation 1. So what is your answer? R1 upon R3 is equal to R2 upon R4. ऐसा हुआ, इसको कुछ रीअरेंज करते हैं टर्म्स को. सो यू जस्ट अरेंज दिस टर्म्स, सो यू गेटिंग दिस आंसर. व्हाट इज दिस आंसर? R1 अपॉन R2 इज इक्वल टू R3 अपॉन R4 एंड दिस इज द कंडीशन ऑफ बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज. कंडीशन ऑफ बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज, कोई भी व्हीटस्टोन ब्रिज अगर बैलेंस कंडीशन में है तो उसमें रेशियो सेम रहेगा. मतलब कि लेफ्ट हैंड साइड रेजिस्टेंस का रेशियो इज इक्वल टू राइट हैंड साइड रेजिस्टेंस का रेशियो. R1 अपॉन R2 इज इक्वल टू R3 अपॉन R4. आप ऐसे भी लिख सकते हो, R2 अपॉन R1 इज इक्वल टू R4 अपॉन R3. सीक्वेंस सेम, मतलब बिलो अपॉन अबव लिख रहे हो तो राइट हैंड साइड भी बिलो अपॉन अबव लिखना है. अगर लेफ्ट हैंड साइड अबव अपॉन बिलो लिख रहे हो तो फिर यहाँ पे भी अबव अपॉन बिलो लिखना है. ठीक है, सो दैट इज द कंडीशन ऑफ व्हीटस्टोन बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज. कोई भी बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है तो ये कंडीशन उसमें फॉलो होगी. लेफ्ट हैंड साइड रेजिस्टेंस रेशियो इज इक्वल टू राइट हैंड साइड रेजिस्टेंस रेशियो. इसका मीनिंग आपको क्या निकालना है? रेशियो रेशियो ऑफ लेफ्ट हैंड साइड रेजिस्टेंसेस इज इक्वल टू रेशियो ऑफ राइट हैंड साइड रेजिस्टेंसेस. दैट इज द मीनिंग ऑफ दिस. ओके, यहां पे आपको मीनिंग याद रखना है. व्हाट इज दिस मीनिंग? लेफ्ट हैंड साइड रेजिस्टेंस रेशियो इज इक्वल टू राइट हैंड साइड रेजिस्टेंस रेशियो. इट्स बोथ आर सेम इन केस ऑफ बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज. R1 अपॉन R2 इज इक्वल टू R3 अपॉन R4. ऐसे भी लिख सकते हो, R2 अपॉन R1 इज इक्वल टू R4 अपॉन R3. Do you understand? यहाँ पे अननोन रेजिस्टेंस कौन सा है? R4. सो इसमें से आप R4 फाइंड करो. चलो बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज है तो फिर R4 इज इक्वल टू यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा R2 अपॉन R1 इंटू R3. R4 इज इक्वल टू R2 अपॉन R1 इज इक्वल टू अप इंटू R3. सो सी, अगर इन नॉन रेजिस्टेंस है तो R4 अननोन है तो भी मिल जाएगा. यहाँ पे करंट डिराइव कर करंट फाइंड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है. सिर्फ आपको इस मतलब इस सर्किट में कुछ ऐसा अरेंजमेंट करना है सो दस करंट थ्रू द गैल्वेनोमीटर बिकम जीरो. इफ द करंट थ्रू गैल्वेनोमीटर बिकम जीरो देन यू फाइंड द अननोन रेजिस्टेंस R4 बाय दिस इक्वेशन डायरेक्टली. बाकी के जो रेजिस्टेंस है वो नॉन है तो ये आपको मिल जाएगा. सो दैट इज अ सिचुएशन. ओके, एंड वी कॉल इट इज अ बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज. इफ इट इज अनबैलेंस्ड देन IG इज नॉट अ जीरो. ओके, सो वी राइट दिस नॉट इन केस ऑफ अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज करंट थ्रू गैल्वेनोमीटर IG इज नॉट जीरो. तो एक कंडीशन आपने डिराइव किया, एक कंडीशन तो जीरो है तब भी आती है. अगर ये जीरो नहीं है तो फिर ये दोनों करंट भी सेम नहीं होंगे तो यहाँ पे वो कैंसिल भी नहीं होंगे. तो इट इज नॉट जीरो. तो आप अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज के केस में, किस केस में? अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज के केस में आप ऐसा लिख सकते हो कि R1 अपॉन R2 डज नॉट इक्वल टू R3 अपॉन R1. अगर ऐसा केस है तो फिर व्हीटस्टोन ब्रिज जो है वो अनबैलेंस सिचुएशन में होगा. यहाँ पे जो आपने इक्वेशन डिराइव किया वो इक्वल कंडीशन और यहाँ पे नॉट इक्वल टू हो जाएगा. ओके, सो इन केस ऑफ अनबैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज R1 मीन्स लेफ्ट हैंड साइड रेजिस्टेंस रेशियो डज नॉट इक्वल टू द रेशियो ऑफ राइट हैंड साइड रेजिस्टेंस. ओके, सो दैट इज द कंडीशन ऑफ अनबैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज एंड हियर इट इज कंडीशन ऑफ अ बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज. सो क्लियर है सबको? सो पूरा टॉपिक आप आपकी बुक्स में नोट कर लो. Okay guys, let me solve some example which is based on a Wheatstone bridge. The first example, find the equivalence resistance in this case. So here we you have to find the equivalence resistance.
then see this type of circuit is given to you, then you are not apply any parallel series rules of parallel resistance or series resistance ka rule यहाँ पे आप apply नहीं कर सकते directly, ठीक है. अब यहाँ से ऐसे branch बन रहे, so you maybe use the Kirchhoff's law and you getting this answer, but there is very longer method. So here in whenever this type of circuit is given to you means the circuit is like a Wheaton bridge. Wheaton bridge circuit कुछ ऐसी थी, इसका मीनिंग ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसी ही सर्किट होनी चाहिए. यहाँ पे फोर रेजिस्टेंस होने चाहिए, 1, 2, 3, 4 और बीच में एक रेजिस्टेंस है, तो यहाँ पे 1, 2, 3, 4 और बीच में एक रेजिस्टेंस है ही. तो मतलब सर्किट का फॉर्मेट में ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि ऐसे ही होना चाहिए. इसको भी Wheaton bridge का कंसेप्ट अप्लाई कर सकते हैं. देखो फर्स्ट यू जस्ट सी इट इज इन बैलेंस कंडीशन और नॉट, यू जस्ट फाइंड द रेशियो ऑफ द रेजिस्टेंस एंड यू जस्ट सी if it is a balanced condition or not, okay. Then you take this is suppose R1, here it is supposed to be R2, here is consider R3 and here consider R4, okay. Then you take a ratio first, R1 upon R2, so what is this, 5 upon 10, so answer is what, 2. Now you take R3 upon R4, so 3 upon 6, so that is again here it is 1/2, my mistake, here also it is 1/2. So now see both are same, ratio left hand side resistance and ratio of right hand side resistance same. So here you write this type of situation in, from this one you can write down R1 upon R2 is equal to R3 upon R4. It means balanced Wheaton bridge. If it is balanced Wheaton bridge, then the current pass through this resistance is what? Zero. If current does not flow through this resistance, it means this is the ineffective for us, as we know. So this whole circuit, this circuit is just becomes like this. You just remove this resistance. You remove this resistance from the circuit. So you're getting this answer. A is connected to the 5 ohm, 3 ohm, 10 ohm, 6 ohm and here it is B. You remove this resistance. Current through this resistance is 0, it means you removed it. Okay. So you just draw the remaining circuit 5, 3, 10 and 6. Now it is quite easy to solve out. See. Now this circuit is easier to solve out. 5 and 3 both are in series. 10 and 6 both are in series. In case of series, directly summation. So you just take a summation. So its equivalence kya aa jayega? R equivalence of 1 and 3 is equal to 5 plus 3, 8 ohm. And this is R equivalence of 2 and 4. So 2 and 4. It is equal to 10 plus 6, 16 ohm. Now your circuit is becomes like this. A and B, this resistance is 8 ohm and this resistance is 16 ohm. Okay, जहाँ पे आपको problem था वो resistance यहाँ से निकले है, क्योंकि वहाँ पे current ही नहीं है. As per this balance Wheaton bridge, if you consider this balance Wheaton bridge, then current through 4 ohm resistance is what? 0. तो आपने निकाल दे कुछ ऐसे circuit हो गए, ठीक है? तो ये दोनों parallel में है, तो RAB का answer क्या होगा? If two resistance are in parallel, then R1 R2 upon R1 plus R2. तो दोनों का multiplication करो, 8 multiply by 16 upon summation, तो 8 plus 16, so 24. If anything is cancelled out, then cancel. So 8 3 is a. So what is equivalence resistance between A and B? 16 by 3 ohm, and this is your answer. Okay, so equivalence resistance of this whole circuit is given by 16 by 3 ohm. So that is quite easier method to solve out the problem. Whenever the circuit is given to you, which is similar to the Wheaton bridge, then you first check this is in balanced condition or unbalanced condition. If it is in balanced condition, then you just using this one. So what is this meaning, miss you? What do you have to understand here? In case of balanced Wheaton bridge, this equivalence resistance does not depends on this value. अगर आप यहाँ पे infinity resistance भी रखते हो तो भी कोई problem नहीं है. अगर यहाँ पे 1000 ohm resistance भी रखते हो तो भी circuit के equivalence resistance में कोई change नहीं होगा, circuit के current में कोई change नहीं होगा. क्यों? ओके, ये जो circuit है उसका equivalence resistance ये resistance पे depend नहीं करता है, ठीक है? अगर आपने यहाँ पे इस resistance को R G बोला है
तो आप नोट्स में क्या मतलब आप यहाँ पे कैसे नोट्स बना सकते हैं? सो यू जस्ट राइट अ वन नॉट इन दिस केस. सो इन केस ऑफ बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज, ओनली इन केस ऑफ बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज आर इक्विवेलेंस और टोटल करंट थ्रू द सर्किट. मतलब आपने यहाँ अगर यहाँ पे कोई बैटरी कनेक्ट की और इसमें से सपोज आई करंट फ्लो हो रहा है, तो फिर आर इक्विवेलेंस और टोटल करंट थ्रू द बैटरी डज नॉट डिपेंड्स ऑन आर जी. ठीक है, वो आर जी पे डिपेंड नहीं करेगा. कोई भी वैल्यू आप यहाँ पे आर जी की रखो, 1 ओम, 2 ओम, 1000 ओम, 10,000, वट एवर यू जस्ट चूज द वैल्यू ऑफ द आर जी, बट आर इक्विवेलेंस एंड आई डज नॉट चेंज. यू मस्ट बी रिमेंबर समटाइम्स दिस टाइप ऑफ थियोरेटिकल एमसीक्यू आस्किंग टू यू. ओके, सो आप ये नोट्स जो है वो अपनी बुक्स में नोट कर लो. ओके, नाउ कम्स टू द सेकेंड एग्जाम्पल. लेट सी, what is the problem? Find the current passing through the battery. So here this battery is given to us, cell is given to us, and this type of circuit is given to us. Now you choose the point A is somewhere here and point B is somewhere here. So this full is considered as a battery. Yeah, puri jo hai battery, internal resistance kitna hai? 1 ohm hai. EMF kitna hai? 12 volt hai. And this all resistance is a 4 ohm. This type of situation is given. यहाँ पे आप ए और बी के बीच में सिमेट्री अप्लाई करके भी फाइंड कर सकते हो. ठीक है, पर उससे अच्छा है हम व्हीटस्टोन ब्रिज का यूज़ करें. तो आप इतनी सर्किट पे फोकस करो इतनी, क्योंकि कन्फ्यूजन यहाँ पे कोई कन्फ्यूजन नहीं है. हियर वी हैव अ सम कन्फ्यूजन. यहाँ पे इंटरमीडिएट रेजिस्टेंस है. ओके, लेन जस्ट चूज R1 इज दिस वन, R2 इज दिस वन, R3 इज दिस वन एंड R4 इज दिस वन. So you take a ratio R1 upon R2, R3 upon R4. This left hand side ratio 1, right hand side ratio 1. Both the side you have a same ratio. It means if you just consider only this much of circuit, then this is behaves like a Wheatstone bridge. इतनी सर्किट है, यहाँ से जो भी करंट एंटर होगा, यहाँ से जो करंट एंटर होगा वो ऐसे आउट होगा, यहाँ से जो करंट एंटर होगा वैसे लिविंग होगा. ठीक है, तो फिर आर में कोई करंट जाने वाला ही नहीं है. तो फिर इंटरमीडिएट जो रेजिस्टेंस है आपका ए रेजिस्टेंस, उसको अगर आपने आर जी इज इक्वल टू आर रखा, देन द करंट थ्रू दिस रेजिस्टेंस इज व्हाट? 0. तो उस रेजिस्टेंस को आप सर्किट में से निकाल दो. यू जस्ट रिमूव दिस रेजिस्टेंस फ्रॉम द सर्किट, क्योंकि अगर यहाँ पे जो रेशियो सेम है, यहाँ पे रेशियो अगर लिया आपने R1 upon R2, देन इट इज इक्वल टू R3 upon R4. इट्स मीन्स बैलेंस्ड Wheatstone bridge. If you consider the balanced Wheatstone bridge, then current does not flow through this resistance. It means you remove this resistance. तो फिर आपकी जो पूरी सर्किट है, now you can draw the same circuit in this way. See, आपकी पूरी सर्किट कुछ ऐसी हो जाएगी. यहाँ पे A है, यहाँ पे B है. ठीक है, और A और B के साथ ऐसे है, यहाँ पे बैटरी कनेक्टेड है. तो A हो गई बैटरी. ओके, नाउ दिस रेजिस्टेंस सो दिस वन, नाउ दिस वन लाइक दिस. सी, so I'm just removing this resistance, this one here, because current does not flow it, so you just remove it, so you getting this answer in this way. Okay, तो current pass नहीं हो, equivalent resistance में उसकी कोई value नहीं रहेगी. वहाँ पे current है तो ही उसमें potential drop और सब कुछ होता है, और हम equivalent resistance में count करते हैं. current pass नहीं हो रहा है तो फिर answer क्या होगा? 0. ठीक है, तो फिर AR है, सब कुछ आ रही है, और A small R है, epsilon है. ठीक है, तो अगर आप A और B के बीच की बात करें, देन R n R 2 R, तो A R n R 2 R होगा. तो फिर 2 R 2 R n R वो पैरेलल में आ जाएंगे. ठीक है, तो इसका रेजिस्टेंस इतना कितना होता है, देखो इन दोनों का मिला के कितना हुआ 2 R, इन दोनों का मिला के कितना हुआ 2 R, एंड 2 R 2 R पैरेलल में कितना हुआ
आर हो जाएगा ना, इफ टू रेजिस्टेंस टू इक्वल रेजिस्टेंस आर इन पैरेलल, इफ टू इक्वल रेजिस्टेंस आर इन पैरेलल देन इट्स बिकम्स हाफ, मीन्स आर बाय एन, यू जस्ट यूजिंग दिस रूल आर बाय एन. सो मतलब इतनी जो सर्किट है पूरी, ये जो पूरी सर्किट है इतना, उसका रेजिस्टेंस फाइनली अगर आप काउंट करोगे तो टू आर पैरेलल में क्या हो जाएगा आर, मतलब उसका पूरा रेजिस्टेंस हो गया आफ्टर जस्ट कैलकुलेटिंग इक्विवेलेंस. ओके, नाउ दिस आर एंड दिस आर बोथ आर कनेक्टेड इन पैरेलल, मतलब आप पूरी सर्किट अभी आप ऐसे कुछ ड्रॉ कर सकते हो, यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे बैटरी है इंटरनल रेजिस्टेंस के साथ, ये आर है, और ये पूरी रेजिस्टेंस कितनी आ गई आर. सो नाउ दिस आर एंड आर बोथ आर इन पैरेलल, सो पैरेलल में ये कितना हो जाएगा, व्हाट इज दिस वैल्यू इन पैरेलल, आर बाय टू. सो व्हाट इज दिस आर इक्विवेलेंस ऑफ द सर्किट, आर बाय टू एंड दिस आर इन सीरीज, सो आंसर हो गया आर बाय टू प्लस आर. आर बाय टू मतलब फोर यहाँ पे रखो, तो फोर बाय टू टू, टू प्लस वन, इसका आंसर हो गया थ्री ओम. ये हुआ आपका आर इक्विवेलेंस. ओके, आपको इस स्टेप को ऐसे फॉलो करना है. आपको फाइंड क्या करना था, करंट फाइंड करना था, तो आंसर हो गया करंट इज इक्वल टू करंट आई इज इक्वल टू ईएमएफ अपॉन आर इक्विवेलेंस. ईएमएफ कितना है 12, तो 12 आर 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 कितना आया 3, तो आंसर हो गया 4 एम्पियर, मतलब पूरी सर्किट में से 4 एम्पियर करंट जाने वाला है. क्लियर है सबको? तो इस तरह से आप इस टाइप का कोई भी प्रॉब्लम हो उसको सॉल्व कर सकते हो. लेकिन जब भी आपको ऐसे फोर रेजिस्टेंस के साथ कोई एडिशनल फिफ्थ रेजिस्टेंस वेस्टर्न ब्रिज के फॉर्मेट में अगर आपको लगता है, तो पहले आप चेक करो कि वो वेस्टर्न ब्रिज है वो बैलेंस्ड है कि नहीं है. If it is in balanced condition, use this method. If it is in not balanced condition, if it is in unbalanced condition, then we discuss this type of case in a next one. Okay, next example. First, you note this. Okay, guys, let me solve one example from the textbook, which is based on a Wheatstone bridge. इल्यूस्ट्रेशन नंबर 3.8 एंड हियर द क्वेश्चन इज फाइंड आई जी, मतलब कि यहाँ पे गैल्वेनोमीटर है उसमें से कोई करंट फ्लो हो रहा है, मान लो कि आई जी फ्लो हो रहा है इस डायरेक्शन में, सपोज पता नहीं है, अगर आपकी डायरेक्शन रॉन्ग हुई, इफ योर डायरेक्शन इज रॉन्ग देन योर आंसर इज नेगेटिव, सो डोंट वरी अबाउट दिस. ओके, सो दिस फाइंड आई जी, दैट इज अवर क्वेश्चन. सो दिस सर्किट इज सिमिलर टू द वेस्टर्न ब्रिज, सो फर्स्ट यू चेक इट इज इन बैलेंस्ड कंडीशन और इन अनबैलेंस्ड कंडीशन. सो फॉर दिस पर्पज यू टेक दिस रेजिस्टेंस इज आर वन, this resistance is R2, this resistance is R3, and this resistance is R4. So first you check it is in balanced condition or unbalanced condition. Take find the ratio of R1 upon R2. So R1 upon R2, 100 upon 60, 100 upon 00 cancel, 10 by 6 means 5 by 3. What is this? 5 by 3. Now take the right hand side ratio. So right hand side ratio R3 upon R4, 10 upon 5. So this is 2. So this ratio does not same. See, R1 upon R2 does not equal to R3 upon R4. It means this Wheatstone bridge is in unbalanced condition. So this is the example which is based on a unbalanced Wheatstone bridge. So to solve out this problem of unbalanced Wheatstone bridge, you using the Kirchhoff's laws. Okay, KCL and KVL. This problem is only solved by the using of a KCL and KVL. Here this ratio does not same. This ratio, why it is unbalanced condition? Because R1 upon R2 does not equal to R3 upon R4. तो आप ऐसा है इसलिए आपको क्या लिखना है, ये unbalanced. अगर ये balanced होता तो IG का आंसर डायरेक्टली लिख देते, IG is equal to 0. If this resistance Wheatstone bridge is in balanced condition, then we write the answer directly, IG is equal to what? 0. That is not required here. But here it is in unbalanced condition, so we have to find the IG. Means some current is flow through this resistance. So let's we take this 15 ohm is what? RG for us. That is what actually? RG. Okay, resistance of a galvanometer. So here we just choose some current. So some total current I is flow through the battery. So here the two branches is given to us. Let's take this branch current is I1. And the current through R1 is I1 and current through R2 is I2. So yahan pe agar aapne junction rule apply kiya. So apply the junction rule at A.
सो एट ए आप क्या लिख सकते हो, आई इज इक्वल टू आई वन प्लस आई टू, इक्वेशन नंबर वन. That is the equation number one. We just find the different equation and then after we solve out it. Okay. So I1 and I2. यहाँ से फिर से यहाँ पे दो करंट है. So IG नीचे ऐसे माना कि IG से IG वो है C से D flow हो रहा है. If it is flow from D to C, then your answer is negative. So don't worry about this. Okay. If IG is flow from D to C, then your answer is negative. So right now कैसे suppose IG is flow downward direction. यहाँ पे IG कौन से direction flow हो रहा है यहाँ पे. ठीक है. So that is the direction of IG. So I1 is incoming, IG is outgoing. So how much current is flow through here? I1 minus IG. Yes or no? Apply the junction rule. Let's see. I1 is incoming, IG is outgoing. So यहाँ पे कितना current outgoing होगा? I1 minus IG वहाँ पे apply होगा. आपके पास 10 rupees है. यहाँ पे 10 rupees enter हो रहे हैं. Suppose 2 rupees इस side आ रहे हैं. तो यहाँ पे 8 rupees होंगे. मतलब 10 minus 2. ऐसे ही कुछ मैंने apply किया. I1 incoming है, IG outgoing है. तो इससे outgoing है क्या बोलेंगे आप? I1 minus IG. Okay, now comes here. IG is coming, I2 is coming. So what is the total current flow through here? I1, I2 and IG both are coming. So outgoing is what? I2 plus IG. I2 plus IG ऐसे होगा. Now this whole आर just combined together again. This current I is flowing through this one. So first we just gives a current in each branch. Okay. Out of this whole this current, what you have to want IG. How many unknowns you have? Three here. यहाँ पे four unknown नहीं है. I का equation है ही आपके पास. यहाँ पे three unknown है. I1, I2 and IG. तो minimum आपको कितने equation चाहिए solve करने के लिए? Three equation. You require three equations. You just take a loop. Means you just apply the KVL in a three loops. Okay. So before we are applying this loop concept, let's you gives us plus and negative sign. So here the current is entered. So positive, leaving, negative, entered, positive, leaving, negative, enter, positive, leaving, negative, enter, positive, leaving, negative. यहाँ पे enter, positive, leaving, negative. तो सभी जगह पे मैंने sign दे दिया. ठीक है. Plus and minus यहाँ पे दे देता हूँ. So everywhere I am just giving the sign. Now gives the sign to the battery. This one is negative, this one is positive. Before applying this loop rule, sorry, before applying the KVL, you just apply this one. Okay. Now you choose some loops. So यहाँ पे पहले loop तो यही count कर लेते हैं. A C D A. इस loop में आपको इस तरह से घूमना है. Loop one. ठीक है. So let's see. Choose loop one. A C D A. A C D A. Apply the rule. चलो यहाँ पे आप rule को apply करो. तो rule को apply किया तो क्या होगा यहाँ से? So plus two minus. So let's we write this minus. Plus two minus minus. कितना current है I1? कितना resistance है? 100. So minus 100 I1. यहाँ से यहाँ पर plus two minus. So फिर से minus IG and 15. So minus 15 IG. यहाँ से यहाँ पे minus 2 plus. So plus minus 2 plus 60 and I2. So 60 I2 that is equal to 0. इसको कुछ अच्छे मतलब रिफ्रेम करते हैं इक्वेशन को. पॉजिटिव में सब इक्वेशन लिख दो तो यहाँ पे नेगेटिव राइट हैंड साइड जाने दो सबको. So 100 I1 minus 60 I2 plus 15 IG is equal to 0. Equation number 2. फिर से इसको राइट हैंड साइड 100 हो गया, इसको राइट हैंड साइड नेगेटिव हो गया, इसको राइट हैंड साइड प्लस हो गया. सो दैट्स वन इज आवर फर्स्ट सेकंड इक्वेशन. फर्स्ट इक्वेशन. नाउ सेकंड कंसीडर अनदर लूप. तो सेकंड लूप के लिए आप इसको ले लो. चलो ओके सेकंड लूप. सो सी टू बी टू डी टू सी. सी से बी, बी से डी, डी से सी. सो सेकंड एग्जांपल में लूप लेते हैं. So write down loop C B D C. Okay. इसमें आपको apply करना loop 2 actually. आप ऐसे लिखो same format में loop 2. कौन सी loop? C B D C. Okay. C B D C. इसमें आप apply करो. चलो. So first C से starts करो. Plus 2 minus. So minus. Plus 2 minus. Okay. I1 minus IG current and 10 ohm resistance. So minus 10 I1 minus IG.
आई वन माइनस आई जी, ऐसे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आते हैं तो माइनस टू प्लस, सो माइनस टू प्लस, सो माइनस टू प्लस आई टू प्लस आई जी करंट एंड रेजिस्टेंस फाइव, सो फाइव आई टू प्लस आई जी करंट, यहाँ से चले आओ माइनस टू प्लस प्लस माइनस टू प्लस फिफ्टीन एन आई जी करंट, सो फिफ्टीन आई जी, फिर से सी पर पहुंचे इज इक्वल टू जीरो। सिंप्लीफाई करो इस इक्वेशन को, चलो सो माइनस टेन आई वन माइनस माइनस प्लस टेन आई जी प्लस फाइव आई टू प्लस फाइव आई जी प्लस फिफ्टीन आई जी इज इक्वल टू जीरो, ठीक है, इसमें कुछ मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज योर आंसर इज रॉन्ग। ओके, टेन माइनस टेन आई वन, सो माइनस टेन माइनस माइनस प्लस टेन आई जी प्लस फाइव आई टू प्लस फाइव आई जी प्लस फिफ्टीन, सो इसको भी पॉजिटिव टर्म में लिखते हैं तो माइनस टेन आई वन कम्स राइट हैंड साइड बिकम्स प्लस टेन आई वन। चलो इसको लिखो, माइनस टेन आई वन कम्स राइट हैंड साइड बिकम्स प्लस टेन आई वन, सो आंसर हो गया टेन आई वन। ओके, टेन आई जी फाइव आई जी फिफ्टीन आई जी, टेन आई जी सॉरी आई टू पहले लिख देते, तो यहाँ पे प्लस फाइव आई टू है, उसको लेफ्ट हैंड राइट हैंड साइड लो माइनस फाइव आई टू, सो माइनस फाइव आई टू। अभी आई जी को लेते हैं तो कितने आई जी देखो यहाँ पे, एक दो तीन, तो टेन प्लस फाइव फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन थर्टी, इट्स कम्स राइट हैंड साइड बिकम्स माइनस थर्टी, सो माइनस थर्टी आई जी इज इक्वल जीरो। इक्वेशन नंबर कौन सा हुआ, वन टू, दैट इज इक्वेशन नंबर थ्री, दैट इज इक्वेशन नंबर थ्री, लेकिन ये प्रॉब्लम अभी सॉल्व नहीं होगा क्योंकि आई के टर्म में कोई आंसर ही नहीं है। ओके, तो कोई एक लूप ले लो जिसमें आई के टर्म में आंसर हो, तो फिर आपको ऐसे आउटसाइड लूप ले, आउटसाइड लूप ले लो, चलो मतलब ए से सी, सी से बी, बी से बैटरी, बैटरी से ए, सो लूप थ्री, लूप थ्री ए टू सी, सी टू बी, बी टू बैटरी एंड बैटरी टू ए। ओके, इसमें अगर आई आता है तो ठीक है, नहीं तो जाने देंगे, ठीक है। चलो अगर रिक्वायरमेंट होगी तो आएगा, तो ए से स्टार्ट करो, प्लस टू माइनस, सो माइनस प्लस टू माइनस हंड्रेड हंड्रेड एंड द करंट इज आई वन, ठीक है, यहाँ पे चलो प्लस टू माइनस, सो माइनस प्लस टू माइनस टेन एंड करंट इज आई वन माइनस आई जी, यहाँ से चलो माइनस टू प्लस, सो प्लस टेन माइनस टू प्लस प्लस टेन, यहाँ पे आ गए ए पे, तो पूरा हो गया। ओके, इतना ही हुआ, तो इज इक्वल टू जीरो, ठीक है, मैं तो सिंपल हो गया। देखो यहाँ पे प्लस टू माइनस, सो माइनस हंड्रेड आई वन, यहाँ पे आए तो टेन प्लस टू माइनस टेन आई वन, आई वन माइनस आई जी, और यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस ही नहीं है तो माइनस टू प्लस, सो माइनस टू प्लस टेन इज इक्वल टू जीरो, मतलब ये तीसरा इक्वेशन है, इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं तो एक इक्वेशन डायरेक्ट ही मिल जाएगा, तो माइनस हंड्रेड आई वन माइनस टेन आई वन माइनस माइनस प्लस माइनस माइनस प्लस टेन आई जी प्लस टेन इज इक्वल टू जीरो। इसमें से आप आई वन फाइन कर लो, इसमें से आप क्या फाइन करो, आई वन फाइन करो, चलो तो आई वन का आंसर क्या, वन वन जीरो राइट हैंड साइड चला जाएगा, सो वन वन जीरो आई वन हंड्रेड एंड टेन, सो हंड्रेड एंड टेन आई वन इज इक्वल टू टेन आई जी प्लस टेन, ऐसे हो गया ना। यहाँ पे इस नेगेटिव को राइट हैंड साइड जाने ऐसे रखा, इसमें से जीरो कैंसिल कर दो तो फिर आई वन का आंसर होगा आई जी प्लस वन अपॉन इलेवन, इक्वेशन नंबर फोर। ओके, दैट इज इक्वेशन आई वन मिल गया। ये दोनों इक्वेशन को मतलब ये इक्वेशन टू और थ्री में से आई वन को निकाल दो तो आई टू भी मिल जाएगा। इक्वेशन टू और थ्री में से आई वन तो है ही इसमें, आई वन का इक्वेशन तो है आपके पास, आई टू को निकाल दो तो यहाँ पे 60 है, यहाँ पे 5 है, तो 5 और 60 को कन्वर्ट करना है आपको, 5 और 60 को कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो आप कितने से मल्टीप्लाई करोगे, चलो 5 और 60 को मतलब आपको 5 को 60 में कन्वर्ट कर देना, तो कितने से मल्टीप्लाई करना होगा टोटल, 12 फाइव सा 12 फाइव सा 60, सो मल्टीप्लाई द इक्वेशन नंबर 3 बाय 12, that is a multiply this equation by 12, so here we find this equation 12। okay, आप यहाँ काम करो, यहाँ पे लिखते हैं
सीक्वेंस सेम रहेगी, ठीक है। ओके, सो व्हाट इज दिस नेक्स्ट स्टेप, मल्टीप्लाई दिस इक्वेशन 12, और इसमें से सबसे करना है, इसमें से क्या करना है, सबसे करना है, तो उसको 12 से मल्टीप्लाई, तो 2 और 3 इक्वेशन ऐसे लिखो, सो फ्रॉम इक्वेशन 2 एंड 3, आपको I2 निकाल देना है, क्यों, आपका आंसर I1 के टर्म में आया, आपको क्या निकाल देना है, I2 निकाल देना है, I1 के टर्म में आपका आंसर है, ठीक है। चलो इसको ऐसे लिख दो, 100 I1 माइनस 60 I2 प्लस 15 IG इज इक्वल, इसको 12 से मल्टीप्लाई करो, तो इस ऐसे जैसे 12 से मल्टीप्लाई करो, तो 120 I1 माइनस, इसको 12 से मल्टीप्लाई किया तो 12 I2 है ना, 12 से मल्टीप्लाई, सॉरी 12 इंटू 5 60 I2, 12 से मल्टीप्लाई करो, माइनस 30 को 12 से मल्टीप्लाई करो, सो 12 3 जा 36, सो 360 IG इज इक्वल टू 0। तो इसमें देखो यहाँ पे माइनस है, इसको साइन चेंज कर दो, माइनस प्लस प्लस, ओके, मैंने क्यों साइन चेंज की, क्योंकि मैं मुझे को कैंसिल करना है, यहाँ पे माइनस है, इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई किया, माइनस वन से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पे प्लस 20 माइनस 20 हो गया, 120 हो गया, प्लस माइनस 60 प्लस 60 हो गया, माइनस 360 प्लस 360 प्लस साइन कर सकते, ठीक है, तो देखो ये कैंसिल हो गया, देखो दिस माइनस प्लस कैंसिल, तो बाकी का डेटा ऐसे ही लिख दो आप, चलो तो 100 माइनस 120, 100 माइनस 120 आंसर क्या आया, 100 माइनस 120 माइनस 20 I1 यस ओ नो, सो आंसर क्या हुआ, 100 I1 माइनस 120 I1, सो माइनस 20 I1 ये तो कैंसिल हो गया, 15 प्लस 360, सो 360 प्लस 15 करो, 360 प्लस 10 370, तो ये हो गया प्लस 375 IG इज इक्वल टू 0। इसको भी आप मतलब ये इसमें से I1 की वैल्यू है यहाँ पे रख दो, ये जो है इसको पहले राइट हैंड साइड जाने दो, ठीक है, तो 375 IG इज इक्वल टू 20 I1 ऐसे हो गया। इक्वेशन नंबर 4 की वैल्यू रखो, सो फ्रॉम इक्वेशन नंबर 4, फ्रॉम इक्वेशन नंबर 4 तो 375 IG ऐसे ही रखो, यहाँ पे 20 भी ऐसे ही रखो, 20 I1 की जगह पे ये रख दो, I1 की जगह पे क्या आ जाएगा, IG प्लस 1 अपॉन 11, ठीक है ना, चलेगा, I1 की जगह पे रख दिया, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, तो फिर आंसर क्या होगा, 375 IG इसको 11 से मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पे, तो 375 मल्टीप्लाई बाय 11 IG इज इक्वल टू 20 IG प्लस 20, चलेगा है ना, यू जस्ट रिप्लेस द I1 बाय दिस इक्वेशन, यहाँ पे रिप्लेस किया ऐसे 11 को यहाँ पे मल्टीप्लाई करो, तो 375 मल्टीप्लाई बाय IG इज इक्वल टू दिस वन, तो आंसर क्या हो गया, देखो यहाँ पे इस माइनस प्लस को इस साइड लेके आओ, माइनस हो जाएगा, तो 375 इंटू 11 दस माइनस 20 माइनस 20 IG इज इक्वल टू 20, तो फिर आंसर क्या होगा, IG इज इक्वल टू 20 अपॉन 375 इंटू 11 माइनस 20 ऐसे होगा। अगर आपने पूरा कैलकुलेशन किया, 375 मल्टीप्लाई 11 करो, जो भी आंसर आ उसमें से 20 सब्सट्रैक्ट करो, 20 को उसी उस जो भी डिजिट आता है उससे डिवीजन करो, तो फाइनली यू गेट द आंसर ऑफ IG जो आपको इस इक्वेशन में चाहिए था एम्पियर में मिलेगा, इसका जो हम आंसर होगा कि इसमें आएगा एम्पियर में। उसके बाद अगर टेक्स्ट बुक में आंसर मिली एम्पियर में दिया है, अगर आप उस आंसर को मिली एम्पियर में काउंट करेगा तो आंसर होगा 4.787 मिली एम्पियर, मतलब जो भी आंसर इसका था एम्पियर में होगा, उसके बाद आप काउंट करो, IG इज इक्वल टू 4.87 मिली एम्पियर, ओके, मतलब कि 10^3 से डिवाइड कर दो, 10^-3 मतलब 10^-3 से आप उसको मल्टीप्लाई कर दो, उसका मतलब उस डिजिट में आप कन्वर्ट कर दो, तो आपका फाइनल आंसर होगा 4.87 मिली एम्पियर, ओके। सो बाय दिस वे यू जस्ट सॉल्व आउट दिस प्रॉब्लम विच इज बेस्ड ऑन अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज। अगर अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है तो आपको इस तरह से किरचॉफ लॉ से उसको सॉल्व करना है। सो फर्स्ट यू जस्ट गिव्स द करंट इन होल ब्रांचेस,
इन दिस वे आपको सभी ब्रांच में पहले तो करंट दे देना है, उसके बाद आप कोई भी लूप लेके चलो, उसके बाद आप क्या करो कोई भी लूप लेके चलो, तो ऐसे लूप आप पहले फाइंड कर लो। जैसे आपको लूप फाइंड करती है, आप लूप ने आपको आपने लूप फाइंड कर ली, ओके, सो लूप लेने के बाद ऐसे इक्वेशन को सॉल्व करो, कोई भी इक्वेशन को आपको आपके हिसाब से सॉल्व करना है, ऐसा नहीं कि यही करना है आपको। अगर आप ए लूप लेते चलो ए डी बी बैटरी, तो फिर आपको यहाँ पे आई टू मिलता, अगर यहाँ पे आई टू मिलता है तो इन दोनों इक्वेशन में टू और थ्री में से आपको आई वन को कैंसिल करना होता। जैसे मैंने यहाँ पे आई टू को कैंसिल किया, उस हिसाब से आपको आई वन को कैंसिल करना है। आई वन को कैंसिल करके आप आई टू के टर्म में इस आंसर को लेके आओ, उसके बाद यहाँ पे आई वन जैसे रिप्लेस किया वैसे आई टू रिप्लेस करो। देखो इस ब्रांच में आई टू और आई जी है, देखो आई टू और आई जी है, तो अगर इस लूप को आप कंसर करते यहाँ पे, यहाँ पे मैंने लूप थ्री जो लिया है ए सी बी बैटरी, अगर आप ए लेते ए डी बी बैटरी तो फिर यहाँ पे आपको आई टू मिलता। तो इस इक्वेशन में आपको आई वन को निकालना है, आई टू को रिप्लेस करना है। क्लियर है सबको? तो इस तरह ऐसा नहीं है कि इसी मेथड से आपको सॉल्व करना है, यू जस्ट चूज द लूप बाय योर सेल्फ, ओके, एंड यू जस्ट डिराइव सम मीन्स यू जस्ट फाइंड सम इक्वेशन इन दिस केस एंड यू सॉल्व आउट दिस इक्वेशन, नथिंग एल्स, एंड फाइनली यू गेट दिस एनी आंसर व्हाटएवर यू वांट, ओके। सो नोट करो एग्जांपल को,